हाय फ्रेंड, ये देखिए मेरे पास कुछ गोदावरी के कुछ कलर नहीं थे। मैं कल नर्सरी गई तो मुझे ये मिले, तो मैं लेकर आई और साथ में मैं स्ट्रॉबेरी का प्लांट लेके आई हूँ। देखिए ये देख सकते हैं, इसमें फ्रूट बन रहा है। ये देखिए, अगर इसमें स्ट्रॉबेरी आती है तो फिर मैं आपके साथ ज़रूर ये चीज़ शेयर करूँगी। देख सकते हो आप। मेरा कलेक्शन कैसा लगा प्लीज़ लाइक करें।